Hello, dear learners. Welcome back to Take Maths Easy. I'm Arti Adav, and today we will understand exercise 1.6. Hope you are taking help of these videos and ये videos आपकी बहुत ज़्यादा help कर रही होंगी. Hope so. आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा सारा कुछ and you are watching these videos. So अभी तक अगर जिसने channel को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर लीजिए और bell icon को भी press कर दीजिए जिससे कि आपको सारी videos time पर मिल जाएं. ठीक है? Okay, so let's start. Question number one, we are doing exercise 1.6, remember. And the basic video I have already made. Basic video maine aapke liye bana diya hai. Theek hai, radical sign se related, radical sign ka kaise use karte hai, square root kya hota hai, cube root kya hota hai, fourth root kya hota hai, fifth root kya hota hai. So after watching that video, this exercise is going to be a piece of a cake for you. ठीक है, piece of a cake होने वाली है ये exercise आपके लिए. So video को जल्दी से देख ले, basic video को. ठीक है, फिर ये देखें. Okay, यहाँ हम सारे questions cover करने वाले हैं exercise 1.6. Okay, let's start. Question number one, find. Number one, you can see 64 raised to the power 1/2. How we will solve it? 64 raised to the power 1/2. These questions are quite easy. बहुत ही ज़्यादा easy हैं and you will enjoy. एक बार अगर आपको चीज़ें समझ में आ गए ना, फिर ये जो exercise है ना, बहुत enjoy करोगे. मतलब enjoy करोगे in the sense कि बहुत आसान आपको लगेगी. Exams में अगर इससे related question आएंगे तो आपको अच्छा लगेगा कि हाँ ये तो मुझसे बन जाएगा. ठीक है? So video को पूरा देखें, तभी तो आपसे बनेगा ना, नहीं तो नहीं बनेगा. So 64 raised to the power 1/2. अभी देखना है कि 64 जो है वो किसका स्क्वायर होता है. हमें पता है कि 64 किसका स्क्वायर होता है, 8 का स्क्वायर होता है ना. सो 64 को मैं राइट कर सकती हूँ 8 स्क्वायर इनटू 1/2 ऑलरेडी पावर में है. सो 2 न्यूमरेटर में है, दिस 2 इन द डिनोमिनेटर, 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा वन टाइम में. एंड 8 रेज टू द पावर 1, 8 रेज टू द पावर 1 मीन्स 8 will be the answer. ठीक है, थोड़ा सा बेसिक बता देती हूँ फिर से. जैसे कि 64 raised to the power 1/2 है, so 64 क्या है यहाँ पर? 64 है हमारा base and 1/2 क्या है? Power है, सभी को पता होगा, बहुत ही आसान है, है ना? पहले से ही करते हुए आ रहे हैं हम class 7 से. So 64 is the base, 1/2 is the power. Okay, let's do the next question. Question number second of it, 32 raised to the power 1/5. So 32 को आप देखें यहाँ पर fifth square root है. Okay, आपको यहाँ पर fifth बताना है कि ऐसा कौन सा number है जिसको 5 times multiply करने पर 32 आता है. तो कैसे करोगे? 32 पे आपको क्या करना है? Prime factors find करने हैं. ठीक है? So 32 का smallest prime number जिसे divisible है, that is 2. 2 ones are 2, 2 6s are 12, 2 8s are 16, 2 4s are 8, 2 2s are 4, and 2 ones are 2. You know that how many times 2 is coming? 1, 2, 3, 4, 5 times. So 32 ko main kya write kar sakti hu? I can write 2 raised to the power 5. Hai na? 32 ko in the place of 32, I have written 2 raised to the power 5. Into 1/5. Kyunki 1/5 already power mein hai. So 5 se 5 cancel hua and answer will be 2. Power mein 1 hoga, that means 2 only, right? So 2 will be the answer. Okay, I'm erasing all these things. अगर आपको दोबारा से देखना है, you can take a screenshot या फिर आप pause करके दोबारा से देख सकते हैं. Okay, we are doing third part of it. So third part is 125 raised to the power 1/3. अभी याद करें 125 किसका cube root होता है. So yes, 5 into 5 into 5. जब आप 5 को 3 times multiply करेंगे, you will get 125. Okay, so 125 ko I can write 5 raised to the power 3 into 1/3 is already there in the power. So 3 se 3 cancel, then the answer will be 5. This is so simple, hai na, easy. Okay, so kar lijiye jaldi se and achhe se samajh lijiye. And isse related kafi sare questions aur bhi solve kar lijiye, aapko achhe se samajh mein aa jayega, practice ho jayegi. Dekhiye, next question, find. Yahan par bhi find karna hai. Dekhiye, ye bhi bahut aasan hai. ओके, अच्छी प्रैक्टिस देंगे ये क्वेश्चन आपको और इनसे भी और भी ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा इन्हीं से रिलेटेड. ओके, 9 बेस एंड पावर इज 3/2. हमेशा ध्यान रखना है कि आपको क्वेश्चन इस तरीके से राइट करना है कि बेस क्लियरली समझ में आए और उसकी पावर में जो नंबर है वो अलग से अच्छे से समझ में आए. अगर आपने मिक्स कर दिया ऐसे कुछ लिखा
तो आपका खुद रॉन्ग हो जाएगा, आप खुद ही रॉन्ग कर देंगे उसको, कहीं ना कहीं आप मिस्टेक कर देंगे, ठीक है। सो सबसे पहले तो इन क्वेश्चंस में यही ध्यान रखना है आपको कि क्वेश्चन प्रॉपरली लिखना है, बेस विजिबल होना चाहिए कि आपने बेस में क्या लिखा है और पावर में क्या लिखा हुआ है, ठीक है। सो लेट्स सॉल्व दिस क्वेश्चन। 9 raised to the power 3/2, देखिए देखकर नहीं डरना है, बहुत ही सिंपल है। 9 को मैं क्या राइट कर सकती हूँ, 3 into 3 9 होता है ना, 9 को मैं लिख सकती हूँ 3 square। सो इन द प्लेस ऑफ 9 आई एम राइटिंग 3 square, एंड व्हाट इज ऑलरेडी देयर इन द पावर, 3/2 ऑलरेडी पावर में है। तो आपको पता है जब डबल पावर्स होती है रूल्स ऑफ एक्सपोनेंट में, याद करा देती हूँ, अगर a रेज टू द पावर m एंड होल पावर इज n, तो क्या होगा, दोनों पावर्स का मल्टीप्लाई हो जाता है ना, डबल पावर। हमने क्वेश्चन नंबर 1 में भी ऐसा ही कुछ किया है ना, इसी फॉर्मूले से रिलेटेड किया है, यही रूल है। अगर डबल पावर है, अगर ट्रिपल पावर भी है, तो 3 पावर्स का मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो डबल पावर है मल्टीप्लाई होगा, बट 2 एंड दिस 2 विल बी कट, क्योंकि 2 न्यूमरेटर में है एंड दिस 2 इज इन द डिनोमिनेटर। सो 3 raised to the power 3, अब 3 को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आंसर आएगा, 3 into 3 into 3, दैट विल बी 27। So 27 will be the final answer. Okay, let's do the second part. Second part आप करने की कोशिश करें। चलिए solve करते हैं। Second number, 32 raised to the power 2/5. अभी question number first में हमने किया है, 32 को मैं क्या write कर सकती हूँ, 2 raised to the power 5, है ना? जब 2 को मैं 5 times multiply करूँगी, I will get 5 over there. So 2 raised to the power 5 I have written. 32 को ही मैंने लिखा है 2 raised to the power 5, ओके, एंड देन 2/5 इज ऑलरेडी देयर इन द पावर, 5 विल बी कट एंड द आंसर विल बी 2 square, एंड 2 square इज इक्वल्स टू 4, सो द 4 विल बी फाइनल आंसर। लेट्स सॉल्व द थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट इज 16 इज द बेस देयर, 3/4, सो 16। अभी मुझे बताइए 16 को मैं कैसे राइट करूं, 16 को देखिए आपने देखा है जो बेसिक क्वेश्चन है जिसमें मैं जिस वीडियो में मैंने बेसिक क्वेश्चन कराए हैं, अगर आपने वो वीडियो देखा है सो ये आपसे बहुत ही आसानी जाने वाली, आपको बहुत ही आसान होंगे ये क्वेश्चन आपके लिए, ठीक है। देखिए 2 8 16, 2 4 8, 2 4, 2 1 2, 16 को मैं क्या राइट कर सकती हूँ, 2 into 2 into 2, है ना? So 2 raised to the power 4 into 3 raised to the 3/4, ये पावर में है नंबर्स, क्लियरली राइट कीजिएगा। 4 and 4 कैंसिल हो जाएगा, 2 raised to the power 3, सो व्हाट इज द क्यूब ऑफ 2, दैट इज 8, सो 8 विल बी द फाइनल आंसर। ओके, बहुत आसान है, मजा आ रहा है, आई थिंक सो आपको सॉल्व करने में भी आ रहा होगा और मुझे समझाने में तो बहुत आ रहा है। देखें आप फोर्थ पार्ट, 125 raised to the power -1/3, here you need to pay more attention, यहाँ पर आपको थोड़ा ज्यादा टेंशन पे करने की जरूरत है, क्यों, क्योंकि पावर नेगेटिव है। अभी पावर नेगेटिव है तो कैसे करेंगे, वैसे ही करना है। देखिए 125 जो है वो 5 का क्यूब होता है, तो 125 को आई एम राइटिंग 5 cube इन टू पावर में -1/3 है, सो दिस 3 एंड दिस 3 विल बी कट, 5 raised to the power -1। अभी आपको रूल्स ऑफ एक्सपोनेंट अगर याद हैं तो आप क्या कर सकते हैं, देखो अगर पावर नेगेटिव है सो आप उसे पॉजिटिव कैसे बनाएंगे, आप इसे अगर डिनोमिनेटर में राइट कर देंगे 1/5, सो द पावर विल बिकम पॉजिटिव, ठीक है। सो यहाँ पर 1 राइट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि पावर में 1 है, सो 1/5 विल बी द फाइनल आंसर, है ना, अगर पावर को पॉजिटिव बनाना है। क्या रूल होता है, a raised to the power -m = a1/a raised to the power m, ये रूल का यूज करके आप पावर को क्या बना सकते हैं, पॉजिटिव बना सकते हैं, ठीक है। कोई भी पावर हो, अगर यहाँ पर 2 इनवर्स है तो आप उसे 1/2 राइट कर दीजिए, ठीक है, सो पावर विल बिकम पॉजिटिव। और अगर देखिए और बता देती हूँ, यहाँ पर 6 raised to the power -3 है तो आप उसे 1/6 raised to the power 3 राइट कर दीजिए, सो लाइक दिस द पावर विल बिकम पॉजिटिव। सो दिस वाज द लास्ट पार्ट। ओके, लेट्स सॉल्व क्वेश्चन नंबर 3। यू कैन सी फर्स्ट पार्ट हियर, क्वेश्चन नंबर 3 इज वेरी इजी। ओके, ये भी बहुत आसान है, देखें 2 raised to the power 2/3 into, this is the meaning, अगर dot है वहां पर that means into है, okay, and 2 raised to the power 1/5,
हमेशा याद रखिए जहां पर भी आप डॉट का साइन देखें दैट मींस वहां पर मल्टीप्लाई आपको करना है. सो देखिए आपको रूल्स याद है, ए रेज टू द पावर एम इनटू ए रेज टू द पावर एन इक्वल्स टू ए रेज टू द पावर एम प्लस एन. ठीक है, इस रूल के अकॉर्डिंग यू कैन सी द बेसिस आर सेम, बेस सेम है, मल्टीप्लीकेशन का साइन है मिडिल में एंड पावर्स यू कैन सी दे आर डिफरेंट. सो यहाँ पर आप क्या करोगे, पावर्स का एडिशन करेंगे. ठीक है, सिमिलरली 2 will be in the base and 2 upon 3 plus 1 by 5 powers ko add karna hai, base will be same. So abhi dekhiye ye ek fraction mein ban gaya, fraction mein hai powers. So 2 upon 3 and 1 by 5 ko solve karenge to kya answer aayega. Dekhiye 3 and 5 ka LCM kya hoga, that will be 15, hai na. Aap jaise bhi fraction ko solve karte ho us tarike se kar lijiye. Okay, I just use this way. 3 5s are 15 and then 5 2s are 10 प्लस 515 को 5 से डिवाइड किया, मैंने आपको सिखाया भी है. यस, सो 15 को 5 से डिवाइड किया दैट इज 3 एंड 3 इनटू 1 विल बी 3 वन्स आर 3. सो 10 प्लस 3 कितना हो गया, 13. सो 2 विल बी बेस. ओ यहां पर राइट नहीं करना है, कंफ्यूज हो जाएंगे. लेट मी जस्ट इरेज इट, दिस वन ओनली एंड दिस. सो इट विल बी लाइक, so it will be 2 will be base, 10 plus 3 will be 13 upon 15. This will be the answer. Okay, कुछ नहीं किया है, देखिए similar वैसे ही किया है, rule का use किया है. Okay, and then I just added the power. Fractional numbers को कहें या rational numbers को, जैसे भी आप add करते हैं add कर दीजिए. Simple, बहुत ही आसान है. So 2 by 3 plus 1 by 5 add कर देंगे, it will come 13 upon 15. Next question. Next is, you can see here, this is very easy. This one is also very easy. Look at here. Yeah. The powers are double number. Power mein 3 bhi hai, 7 bhi hai. So 1 by 3, dono ki power mein 3 hum write kar sakte hain. Because 1 ki power mein agar 3 hai, that means also 1 will be there. Usse uski value mein koi change nahi aayega. Isiliye hum whole power yaha use kar sakte hain. And into 7, 7 already whole power mein hai. So jab double powers hoti hain, to kya karte hain? Powers ko multiply karte hain na. So 1 upon 3 raised to the power 21. आप इसे write कर सकते हैं, 1 by 3 power is 21, like this. Let's see the third question, third number question. Third question is here, it is present, third number. So you can see the bases are same but they are in the division. Division की condition में है, bases same है और division में है. मैं इसे इस तरीके से भी write कर सकती हूँ, देखिए. 1 by 4. So, आपको rule याद है, a raised to the power m divided by a raised to the power n equals to a raised to the power m minus n. मतलब कि, yes, you have to do subtraction of powers. Subtraction करना है हमें powers का. Base will be 11, क्योंकि 11 same है. 1 by 2 minus 1 by 4. Subtraction कर देते हैं. LCM will be 4. इनका जो LCM है, याद रखिए, powers को powers में ही solve करना है. या फिर आप यहाँ पर rough work में करके फिर यहाँ पर राइट कर सकते हैं. सो 2 एंड 4 का एलसीएम क्या होगा, 4 ही होगा. देन 4 को हम अगर मैं यहाँ पर राइट करती हूँ, आपको बता देती हूँ कैसे करना है. सो इनका एलसीएम हुआ 4. अब 4 को आप सबसे पहले 2 से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, 2 जा कितने टाइम्स में आएगा, 2 टाइम्स में. 2 का इनटू हो गया 1 से, सो दैट विल बी 2. ओके, माइनस 4 का डिवाइड 4 से करेंगे, दैट विल बी 1. ओके, सो एंड 1 इनटू 1 1 ही होगा. ठीक है, सो 2 माइनस 1 इट विल बी देन 11. 2 माइनस 1 इज 1 बाय 4. सो दिस विल बी द फाइनल आंसर, 11 रेज टू द पावर 1 अपॉन 4. ओके, लेट्स सॉल्व द फोर्थ नंबर पार्ट. फोर्थ नंबर पार्ट इज, लुक एट हियर अगेन, आई कैन सी द डॉट हियर, दैट मींस मल्टीप्लाई साइन. ओके, 1 बाय 2. अभी देखें यहाँ पर कौन सा रूल यूज हो रहा है, powers are same but the bases are different. So what you will do in this condition, okay, is for example if a raised to the power m into b raised to the power m, याद है आपको, इस condition में हम a b मतलब कि सबसे पहले bases का into कर देते हैं and the power remains same, power जो है वो same ही रहती है. So वही हम यहाँ करने वाले हैं, 7 into 8 and the power will be 1 by 2. So 7 8 is 56.
पावर इज 1/2. दिस इज द फाइनल आंसर. सो होप आपको अच्छे से समझ में आए होंगे सारे क्वेश्चंस, क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3. ओके, अगर आप चाहे तो फिर से वीडियो देख लीजिए, एक बार और देख लीजिए. एंड क्वेश्चंस को क्या करना है, आपको प्रैक्टिस करनी है और भी ज्यादा, इनसे रिलेटेड और भी क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए. एंड वीडियो को शेयर जरूर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को. ओके, टिल देन टेक केयर, बाय बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.